आपका भी फ़ोन ऐसे ही साउंड करेगा जैसे इसमें किया है। आप भी प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, जो एप्लीकेशन आपको इस डिस्प्ले पे दिख रहा है। एप्लीकेशन खोलने के बाद उसको परमिशन देना पड़ेगा। परमिशन देते ही आपको वहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप अपने हिसाब से जो भी म्यूजिक चाहे गंदा, बढ़िया, बेकार, जो भी आपको मन पसंद है उसको आप चूज़ कर सकते हो। उसके बाद कनेक्ट पे बोले या डिस्कनेक्ट पे, उसको आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना और आगे देखो इसका मज़ा। इस तरीके से आप लगाएंगे तो ऐसी आवाज़ आएगी और निकालोगे तो ऐसी आवाज़ आएगी, और जितनी बार डालोगे और निकालोगे आवाज़ आएगी, मतलब केवल